हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका किचन क्वीन चैनल में। आज मैं लेकर आई हूँ ब्रेड पकौड़ों की रेसिपी, जिसे मैं अपने तरीके से बनाना बताऊंगी कि मैं किस तरह से बनाती हूँ। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है 7 से 8 बॉयल आलू। इनको हमने मैशर से मैश कर लिया है। ये हमने लिया है कुछ मसाले इसमें डालने के लिए। नमक स्वादानुसार, जीरा आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच आमचूर पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, पिंच ऑफ हींग। ये इतना सामान हम इसमें डाल रहे हैं। आप इसमें बारीक काट के हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। मैं हरी मिर्ची नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और आप हरा धनिया भी ज़रूर डालें, लेकिन मेरे पास था नहीं तो मैंने नहीं डाला हरा धनिया। इसको अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए हमने मिला लिया है अच्छे से। ये हमने लिया है 50 ग्राम मैदा और 50 ग्राम बेसन। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बाउल में डाल के। आप मैदा भी डालेंगे ना तो बेसन में मैदा मिलाएंगे ना तो बिल्कुल मार्केट जैसे ब्रेड पकौड़े बनकर तैयार होंगे हमारे। ये देखिए इनको हमने बाउल में डाल लिया है। अच्छे से मिक्स करना है इसको। ये इसमें आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और नमक थोड़ा सा, इसको डालेंगे इसमें। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे बेसन में एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए। ये हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको एक अच्छा पतला सा बैटर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला भी बैटर नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। इस तरह से अच्छे से मिला देंगे। आप मेरे इस तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। बहुत ही अच्छे ब्रेड पकौड़े हमारे मार्केट जैसे बनकर तैयार होंगे। देखिए इस तरह का बैटर हमें रखना है बिल्कुल। ये बिल्कुल परफेक्ट बैटर बन के तैयार हुआ है। ये हमने लिए हैं ब्रेड। ये हमने छोटे वाले ब्रेड लिए हैं। आप चाहें तो बड़े वाले भी ले सकते हैं, जो आपको लेना हो वो आप ले सकते हैं अपने हिसाब से। इसको इस तरह से चाकू की हेल्प से हम कट करना है। ये देखिए हमने इस तरह से इसको कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो आप इस तरह का भी बना सकते हैं। इसको फोल्ड करके या इसको बीच से काट दें तो आप इस तरह का भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हम सारे ब्रेड काट लेंगे। इसको हम आलू को हमें इस तरह से ब्रेड पे रखना है, लगाना है। ये देखिए हमने अच्छे से इसको लगा लिया है ब्रेड के ऊपर। और ये ब्रेड की दूसरी स्लाइस को ब्रेड की दूसरी स्लाइस को भी लगा देंगे। हल्के हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, इसको थोड़ा सा दबा देंगे। ये देखिए मैं दूसरा भी बना के दिखा देती हूँ आपको एक बार। हम इसको पूरे में लगाएंगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से लगेगा, तो खाने में अच्छा लगेगा। ये देखिए इस तरह से हमने सारे ब्रेड पकौड़े तैयार कर लिए हैं। हम इसको फ्राई करने के लिए चलते हैं। ये देखिए हमने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। ये मस्टर्ड ऑयल है, सरसों का तेल। ये देखिए हमने जो बैटर बना के रखा था इसमें आप ब्रेड पकौड़ों को डिप करेंगे इस तरह से।
ऑयल गरम है तो आप बहुत ही सावधानी से डालें इसमें। देखिए इस तरह से हम इसको दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। इसमें बेसन में मैदा मिलाएंगे तो एक अच्छा सा ब्रेड पकौड़ों में क्रिस्पीपन आ जाएगा, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा, बिल्कुल मार्केट की जैसा। ये देखिए दोनों साइड से इसको पलट पलट के हमें अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिए हमारे ये फ्राई हो गए हैं। बाकी की ब्रेड पकोड़े भी हम से फ्राई कर लेंगे अच्छे से। आप लोग ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आप इसको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए दोनों तरफ से हमें अच्छे से फ्राई करना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर। ये देखिए ये भी हमारे फ्राई हो गए हैं। ये देखिए बिल्कुल लग रहे हैं ना मार्केट जैसे। हमने इसको सॉस के साथ सर्व किया है, अगर आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये देखिए मैं यहाँ पे आपको कट करके भी दिखा देती हूँ, कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है अंदर से। अब इसको हम दिखा देते हैं आपको।